স্পিকার পদে ফের ওম বিড়লা, ধনী ভোটে জিতে গেলেন এনডিএ প্রার্থী ওম বিড়লা। ডিভিশন চাইল না বিরোধীরা, ধনী ভোটে স্পিকার পদে নির্বাচিত হলেন এনডিএ মনোনীত প্রার্থী ওম বিড়লা। তাকে অভিনন্দন জানান প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী, অভিনন্দন জানান বিরোধী দলনেতা রাহুল গান্ধীও। তারা ওম বিড়লাকে নিয়ে গিয়ে স্পিকারের আসনে বসান। দ্বিতীয়বার লোকসভা স্পিকার নির্বাচিত হলেন ওম বিড়লা। ভূয়সী প্রশংসা করলেন প্রধানমন্ত্রী নরেন্দ্র মোদী। ওম বিড়লার প্রশংসা করে তিনি বলেন, আপনার কাজ অনুপ্রেরণামূলক, গোটায় মানব সেবায় কাজ করেছেন আপনি, গ্রামে গ্রামে স্বাস্থ্য পরিষেবা পৌঁছে দিয়েছেন, গরিব মানুষের কম্বল ছাতা দিয়ে উপকৃত করেছেন, খেলাধুলায় অনুপ্রেরণা যোগান আপনি, আপনার নেতৃত্বে 17তম লোকসভায় ইতিহাস তৈরি হয়েছে, ভারতের ভবিষ্যৎকে নতুন দিশা দেওয়ায় আপনার নেতৃত্বে ইতিহাস জায়গা পাবে, আপনার নেতৃত্বে 17তম লোকসভায় নারী শক্তি বন্ধন, জম্মু কাশ্মীর পুনর্গঠন, ভারতীয় ন্যায় সংহিতা, ডিজিটাল পার্সোনাল ডেটা বিল, মুসলিম মহিলা বিবাহ অধিকার সংরক্ষণ, ট্রান্সজেন্ডার প্রোটেকশন বিলের মতো গুরুত্বপূর্ণ বিল পাশ হয়ে আইন তৈরি হয়েছে। প্রধানমন্ত্রী বলেন, গণতন্ত্রের যাত্রায় নানা অধ্যায় আসে, 17তম লোকসভা নিয়ে দেশ আজও ভবিষ্যতেও গর্ব করবে। আজ দেশ আকাঙ্ক্ষা পূরণ করতে যখন সব রকমের প্রচেষ্টা করছে, নতুন সংসদ ভবন অমৃতকালে ভবিষ্যৎ লেখার কাজ করবে আপনার নেতৃত্বে। আপনার নেতৃত্বে আমরা নতুন সংসদ ভবনে প্রবেশ করেছি, লোকসভায় আমরা পেপারলেস ডিজিটাল মাধ্যমে কাজ করছি, আপনি প্রথমবার সংসদের জন্য ব্রিফিংয়ের ব্যবস্থা করেছিলেন, এর জন্য সংসদের চর্চা আরও ভালো হয়েছে, সাংসদরা আত্মবিশ্বাস পেয়েছে বক্তব্য রাখার, G20 আমাদের গর্ব, কিন্তু খুব কম চর্চা হয়েছে P20 নিয়ে। আপনার নিমন্ত্রণে সর্বাধিক দেশ ভারতে এসেছেন এবং ভারতের গণতন্ত্রকে বিশ্বমঞ্চে প্রতিষ্ঠিত করতে বিশেষ ভূমিকা পালন করেছে। আমাদের এই সংসদ 140 কোটি মানুষের আশার কেন্দ্র, সংসদের আলোচনা আচরণ দেশবাসী গণতন্ত্রের প্রতি বিশ্বাস বাড়ায়। আপনার নেতৃত্বে বিগত 25 বছরে সংসদের কার্যকারিতা সবথেকে বেশি, 97% কাজ হয়েছে। করোনার মতো কঠিন সময়ে আপনি সকল সাংসদদের সঙ্গে ফোনে কথা বলেছেন, ব্যক্তিগতভাবে খোঁজ নিয়েছেন, অসুস্থতার খবর পেলে সব রকমের সাহায্যের চেষ্টা করেছেন, সাংসদরাও আপনার কথা মেনেছে, করোনাকালে 170% প্রোডাক্টিভিটি, এটা রেকর্ড। আমার বিশ্বাস আপনি তো সফল হবেনই, আপনার নেতৃত্বে এই 18তম লোকসভাও সফল হবে, নতুন উচ্চতায় পৌঁছবে। আদরণীয় অধ্যক্ষজি, মেরি তরফ সে আপকো শুভকামনায় হ্যাঁ, লেকিন ইস পুরে সদন কি তরফ সে ভি আপকো অনেক অনেক শুভকামনায়। लेकिन मैं एक सांसद के रूप में और हम सभी सांसद के रूप में, आप जिस प्रकार से एक सांसद के नाते काम करते हैं, ये भी जानने योग्य है और बहुत कुछ सीखने योग्य है। मुझे विश्वास है कि आपकी कार्यशैली एज अ सांसद भी, हमारे जो फर्स्ट टाइमर सांसद हैं, हमारे युवा सांसद हैं, उनको जरूर प्रेरणा देगी। आपने अपने कार्यक्षेत्र में, संसदीय क्षेत्र में स्वस्थ माँ और स्वस्थ शिशु एक कमिटमेंट के साथ जो अभियान चलाया है, और सुपोषित माँ इस अभियान को आपने जिस प्रकार से अपने क्षेत्र में प्राथमिकता दे करके खुद को इन्वॉल्व करके किया है, वो वाकई प्रेरक है। आपने कोटा के ग्रामीण क्षेत्रों में हॉस्पिटल ऑन व्हील्स, ये भी एक मानव सेवा का उत्तम काम, जो राजनीतिक कामों के सिवाय करने वाले कामों में आपने चुना है, वो भी अपने आप में गांव-गांव लोगों को स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचाने में मदद कर रहा है। आप नियमित रूप से गरीबों को कपड़े, कंबल, मौसम के अनुसार छाता की जरूरत है छाता, जूते, ऐसी अनेक सुविधाएं समाज के आखिरी तबके के जो लोग हैं उनको खोज करते के पहुंचाते हैं। खेलों में प्रोत्साहन देना आपके क्षेत्र के युवकों में, ये आपने एक प्राथमिकता के रूप से काम उठाया है। आपके पिछले कार्यकाल में 17वीं लोकसभा में मैं कहता हूं कि संसदीय इतिहास का वो स्वर्णिम कालखंड रहा है,
आपकी अध्यक्षता में संसद में जो ऐतिहासिक निर्णय हुए, आपकी अध्यक्षता में सदन के माध्यम से जो सुधार हुए हैं, ये अपने आप में एक सदन की भी और आपकी भी विरासत है। जो कार्य आजादी के 70 साल में नहीं हुए, आपकी अध्यक्षता में इस सदन ने इसको करके दिखाया। आदरणीय अध्यक्ष जी, लोकतंत्र की लंबी यात्रा में कई पड़ाव आते हैं। कुछ अवसर ऐसे होते हैं जब हमें कीर्तिमान स्थापित करने का सौभाग्य मिलता है। 17वीं लोकसभा में उपलब्धियां, मुझे पूरा विश्वास है देश आज भी और भविष्य में उसका गौरव करेगा। आज देश अपनी आकांक्षाओं की पूर्ति के लिए, भारत को आधुनिक बनाने की दिशा में जब हर तरह से प्रयास हो रहे हैं, मैं मानता हूं कि नया संसद भवन भी अमृतकाल के भविष्य को लिखने का काम करेगा, और वो भी आपकी अध्यक्षता। पहली बार आपने सभी माननीय सांसदों को ब्रीफिंग के लिए एक व्यवस्था खड़ी की। इससे सभी माननीय सांसदों को भी आवश्यक रेफरेंस मटेरियल मिला, उसके कारण सदन की चर्चा अधिक पुष्ट हुई, और ये आपका एक अच्छा इनिशिएटिव था जिसने सांसदों में भी विश्वास पैदा किया। हाँ, मैं भी कुछ कह सकता हूँ, मैं भी अपने तर्क दे सकता हूँ, तो एक आपने अच्छी व्यवस्था को विकसित किया है। कोरोना जैसे मुश्किल कालखंड में आपने हर सांसद से व्यक्तिगत फोन पर बात करके उनका हाल पूछा। कहीं किसी सांसद की बीमारी की खबर आई तो आपने सदन के अध्यक्ष के नाते व्यक्तिगत रूप से उसकी चिंता की, और वो सभी दल के सांसदों से जब मुझे सुनने को मिलता था, मुझे बड़ा गर्व होता था कि जैसे आप इस सदन के परिवार के मुखिया के रूप में उस कोरोना कालखंड में भी व्यक्तिगत चिंता करते थे। कोरोना काल में भी आपने सदन का काम रुकने नहीं दिया, सांसदों ने भी आपके हर सुझाव को सर आंखों पर चढ़ाया। किसी को ऊपर बैठने के लिए कहा तो वो वहां जाके बैठा, किसी को दूसरे जगह पे जाकर बैठने के लिए कहा तो वो भी बैठा, लेकिन देश के काम को किसी ने रुकने नहीं दिया। लेकिन आपने ये जो फैसले किए, उसका परिणाम है कि हम उस कठिन कालखंड में भी कार्य कर पाए। और ये खुशी की बात है कि कोरोना काल में सदन ने 170% प्रोडक्टिविटी, ये अपने आप में दुनिया के लिए एक बहुत बड़ी खबर है। मुझे विश्वास है आदरणीय अध्यक्ष जी, आप तो सफल होने ही वाले हैं, लेकिन आपकी अध्यक्षता में ये 18वीं लोकसभा भी बहुत सफलतापूर्वक देश के नागरिकों के सपनों को पूर्ण करेगी। मैं फिर एक बार आपको इस महत्वपूर्ण दायित्व के लिए और देश को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाने वाले इस सदन की अध्यक्षता के लिए हृदय से बहुत बहुत शुभकामनाएं देता हूँ, बहुत बहुत बधाई देता हूँ। ब्यूरो रिपोर्ट, आरए न्यूज़।